अपना सारा काम कंप्लीट हो गया। ये रहा अपना पहला एसी। इसका इंडोर इधर लगा हुआ है, आउटडोर इधर है। पूरा पाइप अच्छे से इसका चिपकाते हुए ले गए हैं। सर्विस भी हो गई इसकी। दूसरा एसी ये है अपना हिटाची का, ये भी अच्छे से लग गया है। और इसका आउटडोर ऊपर है। इधर इसकी पाइपिंग देखिए, एकदम चिपकाते हुए ले गए यहाँ से बिल्कुल कॉर्नर। इधर अपना ड्रेन चला गया। आउटडोर अपना ऊपर है, चल के भी दिखा रहे हैं। सारा काम अपना प्रॉपर हुआ है अच्छे से। इनके वहाँ इंटीरियर का काम चल रहा था, तो यहाँ पे हमारा काम कंप्लीट हो गया है। अब निकलते हैं सीधे घर के लिए। तो यहाँ पे हमारा काम कंप्लीट हो गया है। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अब हम जा रहे हैं सीधा घर के लिए। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।